Hello friends, today we will discuss standardized test. आमे आज पढ़ा standardized test. पिला माने आज आमे कौन कवर करिया विषय रे मीनिंग ऑफ द टेस्ट माने कौन बा standardized टेस्ट माने कौन नेचर ऑफ standardized टेस्ट ता प्रकृति कौन और standardized टेस्ट को आमे जो ऑर्गेनाइज करवा तो आम कौ स्टेप सब फॉलो करिया से विषय में आज पढ़ा ठीक अच्छे एबे पढ़ा पिला माने अचीवमेंट टेस्ट को दुई भाग विभक्त कराई देखंतु एटा ग्राफिक अचीवमेंट टेस्ट को दुई भाग विभक्त कराई गोटे हूँ स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट गोटे हूँ टीचर मेड टेस्ट पिला माने ए टर्मिनोलॉजी आम ज्ञान जानी पारिबा स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट कौन जो स्टैंडर्ड होती गोटे कंडीशन फिक्स होती किसी एक्सपोर्ट स्टैंडर्ड एक्सपोर्ट माने मिसी करता गोटे स्टैंडर्ड लेवल को टच करे ताको आम कहबा स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट टीचर मेड टेस्ट कौन जहाँ शिक्षकों द्वारा तैयारी होता है ताको आम सिंपल भाव में कहीपर टीचर मेड टेस्ट बोली ए टीचर मेड टेस्ट पिला माने केते विभक्त होती तीन भाग विभक्त कर गोटे राइटिंग टेस्ट ओरल टेस्ट प्रैक्टिकल टेस्ट पिला राइटिंग टेस्ट कौन जिते बड़े क्लास रे शिक्षक कौन पिला दिखते एस लिखापी राइटिंग टेस्ट पचार दिखते हु इज दी फादर ऑफ नेशन दिस इज ओरल टेस्ट प्रैक्टिकल टेस्ट कौन प्रैक्टिकल टेस्ट जमी विज्ञान अधिक मात्रा होता है प्रैक्टिकल टेस्ट ये जो रिटिन टेस्ट को आम तीन भाग विभक्त करिया गोटे हूँ एसे टाइप टेस्ट गोटे हूँ शॉर्ट आंसर टाइप टेस्ट गोटे हूँ ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट एसे टाइप टेस्ट कौन हुए ना एसे भाई आम लिखते बा डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में लिखते यहाँ टे अधिक वार्ड थाए बा फ्रीडम थाए अधिक मात्रा शॉर्ट आंसर टाइप कौन ना सर्टकट कर दिखते ओनली नेचर ओनली स्कोप सम वार्ड्स 15 वार्ड्स अंडर 15 वार्ड्स एमती किसी रेस्ट्रिक्टेड लगे दिखते ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट माने कौन मनकर आम कहीपर सपोज आम कहीपर ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट कौन ना ऑब्जेक्टिव टेस्ट हूँ जोटा आम ऑब्जेक्टिव फॉर्म रखी तार स्पेसिफिक आंसर थी ठीक अच्छे रिटन टेस्ट रे आमर स्पेसिफिक आंसर थी बा लिमिटेड शॉर्ट पीरियड थी आम कहीपर एग्जैक्ट थी जो कथा कहती मनकर आम एग्जाम्पल लबा ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट रे आम एग्जाम्पल नहीं पारिबा सपोज आम कहीपर हु इज दी फादर ऑफ सोशियोलॉजी तो ये कौन है ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट ना अगस्ट कमटे इज द फादर ऑफ सोशियोलॉजी इट इज ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट ओके ऑब्जेक्टिव मीन वेरी स्पेसिफिक आंसर स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट नाउ डिस्कस स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट स्टैंडर्ड टेस्ट माने देखी था पिला माने ए स्टैंडर्ड टेस्ट इज एनी फॉर्म ऑफ टेस्ट दैट requires all test taker to answer the same question or a selection of question from common bank of questions means जो क्वेश्चन आता है से कॉमन बैंक रो आता है ऑलरेडी स्टैंडर्डाइज्ड ऑलरेडी वेरीफाई है सम एक्सपर्ट द्वारा इन द सेम वे एंड दैट in second in standardized or constant manner which makes impossible to compare the relative performance of individual standardized test रे कौन हुए ना आम रेट करें कंपेयर करें रैंकिंग गुड़िक एग्जांपल सार्ट स्कॉलास्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट is one of the most well known and commonly administered standard test in United States of America रे scholastic aptitude test is a very commonly used a standard test okay preparing of standard test रो प्रिपेयर देखा it is a highly sophisticated process requiring technical competency of high quality deep understanding of subject matter and an actual experiences of teaching and made by some
एक्सपर्ट मानू डका कौन होता है ना एक सोफिस्टिकेटेड सिस्टमेटिक प्रोसेस कौन होता है ना यहाँ तैयारी करा जाता है। ठीक अच्छे यहाँ कौन होता है ना हाई क्वालिटी एंड डीप अंडरस्टैंडिंग सब्जेक्ट मैटर जहाँ थी से मैंने आसती एक्सपीरियंस टीचर एक्सपर्ट मैंने आसिक या तैयारी करते। ठीक अच्छे नेक्स्ट आने पे मैंने वीडियो एत लेंदी हेनी 5-6 मिनटर वीडियो ए सिंगल पर्सन कैन नॉट पोजेस ऑल दी थिंग्स केवल गोटे लोक यहाँ तैयारी कर कहूँ कि एक्सपर्ट बा ग्रुप ऑफ एक्सपर्ट को लेकिन तैयारी हम। सो वी नीड ए कोऑपरेटिव एफर्ट ऑफ ए पैनल कॉम्प्रोमाइजिंग कंटेंट स्पेशलिस्ट। देखो कॉम्प्रोमाइजिंग कंटेंट अर्थात कोटा एक्जाक्ट केउटा स्टैंडर्डाइज केउटा अधिक रिलेवेंट तापर फोकस दिया जाए एंड कंटेंट शुड बी चूजन सम स्पेशलिस्ट सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट और कंटेंट स्पेशलिस्ट। ओके टेस्ट डिजाइनर ओके टेस्ट डिजाइनर डका और कौन ना प्रैक्टिकल टीचर जो मैंने थे जो मैंने फील्ड पर काम करते से डका है। देन स्टेप इन प्रिपेयरिंग ए स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट केतोटा स्टेप अच्छी जमी आम कहीपर प्रथम स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट कौन होता है ना प्लानिंग दी टेस्ट में प्लानिंग दी टेस्ट करते राइटिंग दी टेस्ट आइटम करते टेस्टिंग दी आइटम करते प्रिपेयरिंग दी फाइनल फॉर्म करते ड्राइविंग नॉर्म करते एस्टाब्लिशिंग फाइनल वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी करते स्कोरिंग करते इंटरप्रेटिंग एंड यूजिंग रिजल्ट। यहाँ कौन ना प्लानिंग दी टेस्ट आम जिते बड़े गोटे टेस्ट करने जावा स्टैंडर्ड टेस्ट को ऑर्गेनाइज करिया मेकिंग करिया प्लानिंग करिया कौ आम किपरि भाव स्टेप करिया किपरि भाव टेस्ट रहिबो राइटिंग दी टेस्ट आइटम कौन कौन सब रहिबो स्टैंडर्ड टेस्ट केते टीचिंग एप्टीट्यूड रहिबो सपोज केते टीचिंग एप्टीट्यूड रहिबो केते रिजनिंग रहिबो केते आम कहि परिबा सब्जेक्ट कंटेंट रहिबो केते जनरल अवेयरनेस रहिबो राइटिंग दी आइटम्स तापर कौन कहूँ ना टेस्टिंग दी आइटम को टेस्टिंग करा जिवो क्या पर टेस्टिंग करा जिवो एक्सपर्ट मान टेस्टिंग करा जिवो बा किछि सैंपल नहीं टेस्टिंग करा जिवो प्रिपेयरिंग दी फाइनल फॉर्म तापर कौन हम ना फाइनल फॉर्म रे याकू कौन करा जिवो ना प्रिंटिंग करा जिवो लिखा जिवो फाइनल फॉर्म रे तापर ड्राइविंग नॉर्म्स केते मार्क रो केते आंसर रहिबो किपरि भार मल्टीपल चॉइस रो क्वेश्चन रहिबो अंडरस्टैंडिंग रहिबो ना आम कहीपर डिफिकल्ट लेवल रहिबो ना लॉजिकल रहिबो ना मेमोर लेवल रहिबो ड्राइविंग नॉर्म्स आस्ता है एस्टाब्लिशिंग फाइनल वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी एता कौन वैलिडिटी कौन ना बारंबार बारंबार आम कहीपर एग्जाम कने सेम रिजल्ट आसुबो आ रिलायबल होइथिबो बा आम कहीपर सेट ऑफ स्टैंडर्ड थी तापर आम देखिए स्कोरिंग कौन ना ठीक ठाक आसुची कि ना वैलिडिटी पर रिलायबिलिटी पर ठीक ठाक स्कोर बारंबार बारंबार फ्रिक्वेंटली आसुची कि ना जदि फ्रिक्वेंटली आसता है इट इज सक्सेसफुली स्टैंडर्डाइज देन इंटरप्रेटिंग एंड यूजिंग रिजल्ट तापर आम जेकोसी क्षेत्र में अप्लाई कर ओके स्टैंडर्ड टेस्ट या स्टेप्स यहाँ थी प्रिपेयरिंग ऑफ स्टैंडर्ड टेस्ट कि प्रिपेयरिंग करती क्या नहीं प्रिपेयरिंग करती क्वेश्चन आसपे स्टैंडर्ड टेस्ट कौन कौट जो क्वेश्चन आता है ओके स्टैंडर्ड टेस्ट कौन रहा स्टैंडर्ड टेस्ट केमिति आछि अचीवमेंट टेस्ट इज 2 टाइप्स स्टैंडर्ड टेस्ट एंड टीचर मेड टेस्ट इज 3 टाइप्स रिटन ओरल एंड प्रैक्टिस एंड रिटन टेस्ट अगेन डिवाइडेड 3 टाइप्स essay short answer and objective. Thank you for watching in this video. Share your friend. Thank you so much.